यूपी ट्रिपल एस सी 3234 की कंप्यूटर टाइपिंग संभवतः बहुत जल्दी टाइपिंग टेस्ट होना है और उसका बिल्कुल आयोग पैटर्न एनसीईआरटी इंस्टीट्यूट लेकर आया है आपके लिए मॉक टेस्ट। आप बिल्कुल आयोग पैटर्न पे अपना टाइपिंग टेस्ट चेक कर सकते हैं, अपनी टाइपिंग स्किल, चाहे वो हिंदी की बात करें चाहे वो इंग्लिश की बात करें। आइए आपको उस एनसीईआरटी इंस्टीट्यूट के सरफेस से मिलवाते हैं। ngitedu.com गूगल पे सर्च करना है, आप इस सरफेस पे देख सकते हैं। आप गूगल पे सर्च करेंगे ngitedu.com और ये सरफेस आपका खुलकर आ जाएगा। और इस सरफेस पे आप जब आते हैं तो आप आएंगे टाइपिंग टेस्ट में और इस टाइपिंग टेस्ट को आप ओपन करेंगे और इस टाइपिंग टेस्ट में आकर अपना आईडी बनाएंगे और अपनी स्टूडेंट आईडी बनाने के बाद आप अपना टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। आप हिंदी की टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं, इंग्लिश की टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं और ये यूपी ट्रिपल एस सी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा साबित होगा आपके रिजल्ट को बेहतर बनाने के लिए। देखेंगे गूगल पे आप सर्च करेंगे ngitedu.com, ये सरफेस आपका खुल के आ रहा है होम पेज। इस पे आप आके देखेंगे तो ये टाइपिंग टेस्ट का ये जो सरफेस है ये आपके खुल गया है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपकी ये 4 सेक्शन बने हुए हैं। इन 4 सेक्शन में वर्ड प्रैक्टिस, स्पेशल टॉपिक, करंट अफेयर्स और बुक प्रैक्टिस और ये आपका गवर्नमेंट एग्जाम को आप क्लिक करते हैं, ये आपका खुल के आ जाएगा जहां पे आपको अपनी आईडी बनानी है। इस आईडी में आप जब अपना आईडी क्रिएट स्टूडेंट अकाउंट पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्या भरना है, अपना नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और कोई भी सिंपल सा 1 से लेके 8 तक आप उसमें पासवर्ड डाल सकते हैं। इसको जैसे ही आप फिलअप करेंगे आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी। जैसे ही उसको फिलअप कर लेंगे आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद इसको आप डैशबोर्ड पे जाने के लिए आप इसमें देंगे अपनी ईमेल आईडी, जो स्टूडेंट्स आईडी बनाते समय आपने फिलअप किया था, स्टूडेंट्स आईडी। उसके बाद ये आप उसमें पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद ओपन डैशबोर्ड करेंगे, ये आपकी सरफेस खुल के आ जाएगी। यहाँ अपनी आईडी पासवर्ड सेव भी कर सकते हैं। अब ये आपका खुल के आ रहा है गवर्नमेंट एग्जाम। आप इस पे गवर्नमेंट एग्जाम पे क्लिक करेंगे। अभी इसमें आप देखेंगे यूपी ट्रिपल एस सी, यूपी पुलिस, इलाहाबाद हाई कोर्ट और नीचे जाते हैं तो बीएसएफ एससीएम का आप इसमें टाइपिंग दे सकते हैं टेस्ट। लेकिन हमको यूपी ट्रिपल एस सी देना है, हम यूपी ट्रिपल एस सी पे आए। अब इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों सरफेस दिया हुआ है। अब हमको इंग्लिश की टाइपिंग देनी है। इंग्लिश अगर आप बिगिनर हैं तो आप मीडियम से प्रैक्टिस आप शुरू करें और मीडियम से आप इसमें देखेंगे तो ये आपका मैटर सारा बिल्कुल एग्जाम पैटर्न और यहाँ पे आप कोई भी एक मैटर लगाइए, आप स्टार्ट करते हैं, ये आपका बिल्कुल एग्जाम पैटर्न आपका आ गया। आप एग्जाम मोड करिए और अपनी टाइपिंग दे सकते हैं। इस पे अगर आपको टाइपिंग देना है तो आप देखिए यहाँ पे टाइपिंग दे सकते हैं। ऐसे अगर आपका कोई एरर होता है तो ये आपका रेड हो जाएगा और ये जैसे ही आप यहाँ पे आप एग्जाम को सबमिट करेंगे आपका रिजल्ट खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे नॉट क्वालिफाई क्योंकि हमने इस टेस्ट को पूरा नहीं किया। जैसे ही आप क्वालिफाइड होते हैं आपका ग्रीन में ये खुलकर और क्वालिफाइड दिखाएगा और आप चाहेंगे तो इस आईडी पे अपनी फोटो भी लगा सकते हैं। अपने दोस्तों को भी आप ये शेयर करें और इसमें आप अपना स्किल टेस्ट दे सकते हैं और अपने आप को जांच सकते हैं। जुड़े एनसीईआरटी इंस्टीट्यूट की ऑफिशियल वेबसाइट ngitedu.com से। जय हिंद।